करते जाओ कि ये भी हमारे साथ पूरा दिन परेशान होते हैं। आपको हर सीन दिखाते हैं कि हम कैसा शूट करते हैं, क्योंकि आप तो वीडियो को जब वीडियो आता है तो फुल वीडियो देखते हो, क्योंकि वीडियो के पीछे जो क्या हो रहा है हमको कितना मेहनत लगता है वो ये लोग शूट करते हैं। तो आप लोके हड़ाइयो मिसिंग वीडियो नहीं लगाइयो आज शूट होतो पाछुआन तो परावला पाँच पवन तो आवे छे ने बेहड़ा में वो भी वीडियो नो लावतो है ना दोस्तों, जबरदस्त। प्रियंका मंडले से हीरोइन में प्यार से करते हैं वीडियो से। हमें कमलेश दादा अपना वीडियो के तरह आने वाले से वीडियो अपना बहुत जल्दी आने छे, मतलब जय आदिवासी, जय जोहर, जय आदिवासी, जय जोहर, जय आदिवासी, जय जोहर, जय आदिवासी, जय जोहर, आदिवासी का पावर। हेलो दोस्तों, जय जोहर, जय आदिवासी। और अपनी हीरोइन प्रियंका मंडले ने अपने भेटता चालू हीरोइन आज सभी दोस्तों से दीदी से बातचीत कर अपना। हेलो दोस्तों, जय आदिवासी, जय जोहार। मैं हूँ प्रियंका मंडलोई और आज हमारा वीडियो शूट हो रहा था। यहाँ मांगीलाल भैया थे मेरे साथ, उनके साथ तो ये भैया लोग यहाँ पे आए थे। तो ये लोग भी कब से काफ़ी टाइम से सुबह से हमारे साथ परेशान हो रही है, इनका व्लॉगिंग कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इनके चैनल को भी आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ये लोग भी बहुत मेहनत करते हैं। जैसे हम लोग तो करते ही करते हैं, क्योंकि ये भी हमारे साथ पूरा दिन परेशान होते हैं। आपको हर सीन दिखाते हैं कि हम कैसा शूट करते हैं, क्योंकि आप तो वीडियो को जब वीडियो आता है तो फुल वीडियो देखते हो, क्योंकि वीडियो के पीछे जो क्या हो रहा है हमको कितना मेहनत लगता है वो ये लोग शूट करते हैं। तो आप इनकी मेहनत को भी थोड़ा आगे बढ़ाइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और चैनल में अगर नए आप जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि ये सभी के वीडियो ऐसे ही आपको दिखाते रहें। थैंक यू। चलो अपना दोस्तों से मिल लेते सब। ये पवन दोस्तों हम खाई रहे हैं, ये सब आए देखो हम कोई दे रे कोई दे बोल दे बोल पवन से बोलते नहीं घनाक धारा भेटिया भी नहीं और आया भी नहीं। अपना वीडियो भी शूट है ते भी नहीं आवायो नेहमी चाल अपने भेटाड़ दे अपना प्यार सिंह दादा शूट में आई रे चाचा मु। हेलो दोस्तों, वीडियो शूटिंग चल रहे अपना प्यार सिंह भाई और मुकेश भाई भी आए शूट में और सब मिल जाए हम तो बढ़िया एक नंबर शूट कर रहा है। और मुकेशन चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दो बहुत, मतलब वीडियो में कहीं भी बनाया कर तुम्हारा मनोरंजन करे कि सब्सक्राइब तो करना तुम्हारा फर्ज बनता है, सब्सक्राइब कर दो दोस्तों। हमें शूट कर रहे हैं, बहुत मजा आ रहा है, एंजॉय बहुत कर रहे हैं। प्रियंका मंडले से हीरोइन में प्यार से करते हैं वीडियो से। हमें कमलेश दादा अपना वीडियो के तरह आने वाले से वीडियो अपना बहुत जल्दी आने छे, मतलब 9 इंच अपना मतलब तैयारी चल रही सॉन्ग अभी फिलहाल में बहुत जल्दी तुम्हारे बीच में आवसे नेक वीडियो भी अपना आई गलो छे ने देख लेजो। कमलेश अच्छा लेकर चैनल पर से चांद देख लेजो। वीडियो ना से अपना एकले पाछले करे सर्च मारिन देख लेजो, आई जासे है ना, आई जासे ने वार वीडियो लाने की कोशिश कर से तुम्हारे बीच में और सपोर्ट बने रखो यार दोस्तों। बहुत मेहनत भी लगती है। अरे बहुत हाँ, कहाँ से कहाँ जाना वीडियो शूट कर तुम्हारे लिए डालता मनोरंजन के लिए, तो सपोर्ट तुम्हारा फुल बनाए रख दो। चलो दोस्तों, बस अपनो मांगीलाल दादू रही तेरे से भेटसो में चलो होगा। पेरा दो कहीं नहीं, ये जरा ऐसे करके पीना। गाओ जरा लिपसिंग चलो बाद में खुश होने का वो तो फिर अलग एंगल से लोगे ना, मैं पीछे से कर दूंगी। भरत आइले काय ये जी बस बस जी अरे भी डरना मत, हंसना है ना मुझे। हाँ चलो खुश रहना। आखु दाड़ो शूट कर लास्ट में। हेलो दोस्तों, जय आदिवासी, जय जोहर। भाई काय करे लोके हड़ाइयो मिसिंग वीडियो नहीं लगाइयो आज शूट होतो पाछुआन तो परावला पाँच पवन तो आवे छे ने बेहतरीन शूट भी है, मजा आएगी। जबरदस्त शूट होइल छे।
कहीं गलती हो जाए ती माफ भी माफ कर भी कर जो कहीं भी कमेंट में देखा जा देखा दे कहीं सुधार कर हाँ, सुधार कर। गलती है कहानी तो भाई सपोर्ट देता जा तुम सपोर्ट बहुत जल्दी वीडियो आवશે ને इंतजार करजो हाँ। मैं मांगीलाल दादाश्री भेटाड़ो मांगीलाल ये हमारा सा पेन ए दिए चलो अपना दादाश्री भेटो सुपरस्टार आखो दादू दुई शब्द दादू बोलছে দেখা কাজ জোহার দোস্ত বাকি আমি থাকিয়া लुलाई के जा रहा দৌড়ে দৌড়ে বাকি আর যারা ভিডিও কাজে যারা দেখলে যা কি সাবস্ক্রাइब कर दो ने दोस्तों आगे शेयर कर जो कहा कि हम वो भी बारो बारो वीडियो बनाने की कोशिश फुल करसु और ज्यादा दाहन ज्यादा 8-10 दाहड़ा में वो भी वीडियो न लाओ है ना दोस्तों जबरदस्त बाय देखो दोस्तों अपना दोस्तों पूरा पब्लिक ये पवन हाय तो करो रे हाय दोस्तों ये पवन से ने भेटाडी हाँ दोस्तों तुम्ही व्हिडिओला काय लागले ना व्लॉग मागे तुम्हाला काय खाणच काय कोई देता अपना हाँ दोस्तों ती आज शूट होता तुम्ही होता रे प्यार अपना सिंह प्यार खड़ते ने मांगीलाल भैया ने खतरनाक शूट हो गया दोस्तों खतरनाक मांगीलाल मजा एक गावले छे ती तुम वाट जोई रहजो ने व्लॉग देखो ने एंजॉय करो व्लॉग कसं लाग्या कमेंट करून जरूर देखाडजो ने चॅनल काय सबस्क्राइब नाही करा ती कर रहजो तो कावो बटन असे त्याला रातला होतो ने हां दोस्तों मी कावो असं जरा उकले जो लाइक कर जरा दबा के ने दबा के हां मजा ने घंटीन बटन कोणतं लागल का घंटे हां घंटीची मंदिर आहे की हां ती घंटीन बटन झंडा आपने बुनता हां दोस्तों चलो आगा बैठ जा आगा बैठ जा जीतू अरे आपने खिलाड़ी थे ये आखो दाड़ो तुम्ही मजाक करा खतरनाक ने दुई शब्द ही कोई देसे हाँ जी दोस्तों ज़्यादा ते नहीं आवडले छे दुई बात कही जिसमें ते कौन कौन से भेटाड़ दे देते आखा से है जो लगभग 2-3 जना से है जो हाँ जी दोस्तों मैं भी कोई दम मार तरफ से दोस्तों हम 5 डैम पर आए रहे प्यार सिंह दादान और मांगेल दादान वीडियो शूट होता ने हीरोइन कहीं ना रे प्रियंका मंडले हाँ तो दोस्तों ये होते और वीडियो बहुत भारी शूट हेले छे खतरनाक जबरदस्त खतरनाक हाँ मजा ये भाई डाल से हीरो शूट वीडियो